सोच के देखो भाई, अगर तुम हूवर डैम के ऊपर से स्केटबोर्ड लेके सीधा नीचे उतरो तो क्या होगा। शुरुआत में स्लोप तुम्हें रॉकेट की तरह धकेल देगा, स्पीड 90 माइल्स पर आवर तक बढ़ जाएगी, लेकिन डैम का कर्व इतना तेज है कि कंट्रोल बनाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। और व्हील्स और कंक्रीट के बीच घिसने से इतनी फ्रिक्शन होती है कि हीट निकलने लगती है। पर चिंता मत करो भाई, बोर्ड नहीं जलेगा पर तुम जरूर रुक जाओगे। नीचे पहुंचते ही रैपिड डिसेलरेशन, मतलब एकदम से रुकना और सीधा हवा में पॉप। क्वोट, सो नेक्स्ट टाइम हूवर डैम जाओ, स्केटबोर्ड घर पे ही छोड़ देना।